ગોકુળના લોકોની વચ્ચે ઈશ્વર પોતે ભગવાન પોતે બાળ કનૈયાના રૂપમાં રમતો તો એ ચૌદ વર્ષની ઉંમરે કૃષ્ણ પરમાત્મા છે એ ગોકુળ છોડીને મથુરા જતો રહ્યો પછી મથુરાથી સંદેશ દેવા માટે થઈને ભગવાન કૃષ્ણ ઉદ્ધવને ગોકુળમાં મોકલે છે આપ વ્રજ જાઓ નંદ જશોદા મૈયા પર ગોપીઓ સે મિલો ઓર ઉનકો સમજાઓ ये रोना धोना प्यार ये सब छोड़े और ज्ञान मार्ग पर चले गोकुल में उद्धव आए थे बधाई ने के कृष्णा आया है बधाई ने कन्हैया पाछो आ गयो ए कान्हा तो नहीं है ये तो कोई और है पीतांबर तो कान्हा का है हाँ तुम सही हो આપવા આવેલા ઉદ્ધવ ને એમ કે છે કે અમારે કઈ તમારા સંદેશ નથી સાંભળવા અમારો સંદેશો એ કનૈયા ને દેજો કે શું હતો સંદેશો एक बार गो, गो લે જો રે એ ઓધવ જી મારવાલા ને એ વઢીને કે જોજી તું ના તાર તમે છો ભગતું ના તારણ એવી અમને હૈયા તમે છો ભગતું ने जो जी माने तो मना भी ले, जो ले। ए ओ धो जी मानी जी मुझे याद करती भी है बोलो ना वो तो भैया मैं तुम्हें दयालु समझता था पर आज पता चला कि तुम जैसा कोई निष्ठुर नहीं है ऐसे कैसे छोड़ के चले आए क्या प्रेम है व्रजवासियों का तनिक भी विलंब मत करो और मेरे साथ व्रज चलो <laughs> भैया तुम्हें ये क्या हो गया है और ये तुम कैसे व्यर्थ बातें कर रहे हो? मैं? मैं व्यर्थ बातें कर रहा हूं अरे वहां सब रजवासियों के प्राण तुम्हारे एक बात पे टिके हुए हैं कि कृष्ण ने बोला था वो जरूर आएगा <laughs> रोग लग गया ना तुम्हें भी उद्धव तुम तो वहां ज्ञान बांटने गए थे और खुद ही प्रेम में डूब गए अरे जिसे मैं भी कुछ नहीं दे पाया उसे तुम क्या दे आते सही कहा कान्हा पर मुझे भी वहां जाके प्रतीत हुआ जो तन में मन में नैनन में वहां को क्या संदेश फिर भी कान्हा मुझे एक बात आपकी समझ नहीं आई अब तक आप उनसे मिलने क्यों नहीं गए प्रेम और कर्तव्य के बीच में प्रेम ही झुक सकता है क्योंकि प्रेम का अर्थ किसी को पाना नहीं बल्कि उसमें खो जाना होता है और यही प्रेम मेरे और व्रजवासियों के बीच है आप धन्य हो प्रभु आप धन्यः प्रजनप्रयतं बालमुकुन्दं प्राधारम I'm